हर रोज सुबह को, को फजर के बाद फजर की नमाज के बाद चंद मिनट अल्लाह से मारक की बारगाह में हाजिर होकर यह दुआ कर ले रहा है और इस दिन में मेरी पत्नी मेरी मेरा आखिरी दिन भी हो सकता है आजकल किसी का पता है कि कब तक जिंदा रहेगा हो सकता है आखिरी दिन हो या और भी तो आपने, आपने मजीद मोहलत दी, दी हुई हो लेकिन आज मैं दिन शुरू कर रहा हूं तो मैं इस बातें इस अहद के साथ शुरू कर रहा हूं कि जो काम करूंगा अल्लाह आपकी रजा के लिए यहाँ तक के खाना भी खाऊंगा तो आपकी रजा के लिए अगर, अगर अपने बीवी बच्चों से और अपने घर वालों से बातचीत करूंगा आपकी रजा के लिए अगर मैं सोऊंगा तो मेरा सोना भी आपके लिए होगा यानी इसलिए होगा कि इस सोने के जरिए मुझे कुबत हासिल हो और होकर आपकी इबादत ज्यादा से ज्यादा अंजाम इस नीयत के साथ करूंगा इन न व नुसुकी व ममाती अल्लाह के लिए और ये ये पहले, पहले, पहले तो तोहद कर लो और फिर साथ में दुआ कर लो दुआ ये कर लो कि अल्लाह मैंने अहद तो कर लिया लेकिन मैं इस अहद पर खुद अपनी ताकत से कायम नहीं रह सकता जब तक आपकी तौफीक शामिल है तो अल्लाह इस अहद के साथ मैं आपसे दुआ भी मांगता हूँ कि अल्लाह मुझे मुखलिस बंदों में शामिल फरमा ले मेरे हर अमल को अपने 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 रजा जोई के लिए तो कर ले तो मेरी सारी जिंदगी को अपनी रजाय कामिल के मुताबिक बना ये दुआ कर लो सुबह सवेरे और रात को सोते वक्त फिर सोने से पहले एक मरतबा जायजा ले लो कि आज मैंने जिंदगी में अपने अपने दिन में क्या क्या काम किए थे और वो कैसे कैसे अंजाम दिए गए उसमें कितना इखलास था उसमें कितनी रजा जो ही थी अल्लाह तबारक बता ला कि नाफरमानी तो नहीं की मैंने कोई अगर नाफरमानी की है तो अल्लाह मुझे अपनी रहमत से उसको माफ फरमा दे मैं तोबा करता हूँ करता हु और इस बात का इरादा करता हूँ जब कल दोबारा दिन शुरू होगा तो दोबारा उसे वही अहद करूंगा दोबारा भी आपसे वही तौफीक मांगूंगा ये सुबह के पांच मिनट और रात को पा है तो बड़े आसान कोई मुश्किल नहीं, नहीं कोई पैसा खर्च तो नहीं होता नहीं कोई मेहनत नहीं जाती, नहीं जाती कोई सफर नहीं, नहीं करना पड़ता लेकिन कर लिया आदमी आदमी शैतान ये कहता है कि बात तो बड़ी अच्छी है और और मुख्तसर भी है लेकिन ठीक है भाई कल से शुरू करूंगा अब कल जो है वो फिर आती नहीं आदमी का शिकार लेकिन मैं आपसे अल्लाह के भरोसे पर दावे के साथ कहता हूं कि 40 दिन यह अमल करके देख जिंदगी में इनकलाब आ जाएगा अल्लाह तुबारक वाले बंदो करम से जिंदगी कहीं से कहीं पहुंच जाएगी और उसमें तुम्हें हमें इखलास भी नसीब हो जाएगा अल्लाह तबारक वाले इसकी हमें तोफी कदम पड़ता